सो हेलो गाइस, फिर से एक आ चुका है सिप वाला जोड़ा। जिस किसी को चाहिए ना भाई वो हमसे रब्ता कर सकता है। अपना एक नंबर कमेंट में छोड़ देना। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसे ही ना हमारे पास नए वीडियो आते रहेंगे। सबसे पहले में आपको मिलेंगे। देखिए ये है मादी की आँख और ये है नर की आँख। एकदम बेहतरीन जोड़ा है। इनके बच्चे आप है ना उड़ा कर हमें वीडियो ज़रूर भेजना। एकदम बेहतरीन कबूतर उड़ेंगे ये। कम से कम 5 घंटे से नीचे तो उड़ेंगे ही नहीं ये सिप वाले जोड़े के बच्चे। मैंने खुद उड़ाया है इनके माँ बाप को। आप बस इनको ना अच्छे से रखना है और एकदम रेड आइस है और पीली पंखें है।